हेलो फ्रेंड, वेलकम आवर चैनल। आज करेंगे ओ वॉवेल्स। ओ वॉवेल्स में करेंगे ओ एक्स साउंड वर्ड। ये क्या है? आप भी बोलिए एफ ओ एक्स, फॉक्स। चलिए लिखते हैं एफ ओ एक्स। क्या हो गया? फॉक्स। चलिए नेक्स्ट लिखते हैं एफ ओ एक्स, फॉक्स। नेक्स्ट में क्या है? बी ओ एक्स, बॉक्स। बी ओ एक्स, बॉक्स। आप भी बोल रहे हैं ना, बोलिए बी ओ एक्स, बॉक्स। नेक्स्ट क्या है? ओ एक्स, ऑक्स। ओ एक्स, ऑक्स। ओ एक्स, ऑक्स। नेक्स्ट क्या हो गया? सी ओ एक्स, कॉक्स। सी ओ एक्स, कॉक्स। सी ओ एक्स, कॉक्स। नेक्स्ट में क्या है? टी ओ एक्स, टॉक्स। चलिए लिखते हैं टी ओ एक्स, टॉक्स। टी ओ एक्स, टॉक्स। नेक्स्ट में क्या है ये? पी ओ एक्स, पॉक्स। पी पी ओ एक्स, पॉक्स। चलिए नेक्स्ट लिखते हैं पी ओ एक्स, पॉक्स। नेक्स्ट कहते हैं एल ओ एक्स, लॉक्स। आप भी लिखिए एल ओ एक्स, लॉक्स। आप भी बोलिए एल ओ एक्स, लॉक्स। आप भी बोल रहे हैं ना। चलिए नेक्स्ट लिखते हैं एस ओ एक्स, सॉक्स। एस ओ एक्स, सॉक्स। एस ओ एक्स, सॉक्स। मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, नोटिफिकेशन का ही बटन दबाइएगा, जिससे नेक्स्ट वीडियो जब आएगा उसमें नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। मेरा वीडियो को लाइक शेयर भी कर दीजिएगा, कमेंट करके बताइए कि आज का वीडियो आपको कैसा लगा। चलिए आप भी बोलिए फॉक्स, बॉक्स, ऑक्स, कॉक्स, टॉक्स, पॉक्स, लॉक्स, सॉक्स। चलिए मेरे बोलने में कोई भी गलती होगी इसके लिए माफ़ कीजिएगा। बाय, थैंक यू।